नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना प्रदीप ईशानियन वैष्णवी मोटर कार ड्राइविंग स्कूल भोपाल से। और आज हमारे ये जो गाड़ी की है फ्रंट वाले टायर से लेफ़्ट वाला है उससे है ना बहुत नॉइज़ आ रही थी। तो अभी हमने मैकेनिक को दिखाया तो भाई बोल रहे हैं कि यहाँ पर इसमें बेयरिंग का काम होना है। तो ये हमारे भैया हैं जो कि बेयरिंग का काम कर रहे हैं। और अभी ये नॉइज़ बिल्कुल भी नहीं करेगी गाड़ी, एकदम टन फोड़ कर देंगे। ये पूरा ड्रम खुलेगा क्या? ड्रम खुलने के बाद हमारी जो बेयरिंग का काम मैंने स्टार्ट होगा, क्योंकि जो साउंड आ रहा था गाड़ी से बेयरिंग का आ रहा था। बेयरिंग की वजह से ये साउंड कर रही थी बहुत ज़्यादा। और दूसरा क्या है ना कि पावर भी लैग हो रहा था उसकी वजह से, क्योंकि बेयरिंग घूम नहीं रही थी। तो ऐसा फील होता था कि गाड़ी बहुत टाइट चल रही है। बट जैसे ही हम बेयरिंग अब चेंज करा लेते हैं, इसके बाद हम ड्राइविंग और क्वालिटी देखेंगे तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और बहुत स्मूथ चलेगी गाड़ी। और ये हमारे कालू भाई की शॉप है, ये हमारे सरकारी परिसर में भोपाल में। तो यहाँ पर काका ऑटो पार्ट्स के सामने मतलब ये काम करते हैं और बहुत मतलब मेहनत से बहुत मन लगाए काम करते हैं। कभी आपको मौका मिला तो आप लोग भी आएँ और बिल्कुल इनसे काम कराएं, बहुत अच्छा तक काम करते हैं ये। फाइनली हमारी बुश डल गई है ये वाली व्हील में, और ये अब ये फिटिंग का काम हो रहा है। ये जो कि हमारे कालू भैया कर रहे हैं, तो पूरा फिटिंग हो जाएगा बढ़िया तरीके से। तो चल रही हो पहुँचाई गाड़ी। अब ये सही बैठा कालू भैया? क्यों? पहले वो साला पतला डाल के रखा था उसने। है ना, खोली होगी तो यार मिल नहीं पाया होगा। डाल दी होगी। भैया हमारी गाड़ी चलने के लिए हो गई रेडी। बहुत बस टायर ही फिटिंग करना रह गया है। बस ये टायर फिटिंग हो रहा है, इसके बाद रेडी है गाड़ी हमारी चलने के लिए। और बताते हैं फिर नेक्स्ट, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।